बस हो गया। अब बंद करो, पेस्ट लगाओ। पेस्ट लगा दिया, उसके बाद ये रखते हैं। ले लो, वीडियो ले लो, टैप का वीडियो ले लो। मैं बना रहा हूँ, चलो बना रहे हैं, आप भी बना रहे हैं। कौन लगाओ सर आगे 30 के ऊपर, बस ठीक है। अब ले जाओ आगे। नहीं कराने के लिए नहीं जरूरत, स्पीड में अपने अब आगे ले जाओ। एक बार एंटर कर दो, थोड़ा सा धक्का दे दो अंदर की तरफ, छोड़ दो, थोड़ा सा धक्का दो सर, एक और धक्का दो, बस छोड़ दो सर। अब हुआ, छोड़ दो, अब हुआ। ग्रीस कम लगी है ना, थोड़ा झटका देना पड़ता है। देखो सर निकल गया बाहर, बाहर हो गया आउट। अब स्टॉप करो मशीन को, स्टॉप करो। हाँ अब रिवर्स मारो वहाँ से। हाँ अब वापस ऑन करो, मशीन चालू करो, ऊपर से ग्रीन वाले से। चलो हो गया आपका काम। आठ से 16 तक के ये टैब मंगा लो सारे, करते रहो। मशीनी टैब मंगाने हैं, एक और कोशिश करो। हमारे तो टैब में जो है ही है, एक टैब आता है जो आप निकाल लो, पहले बाहर निकालो, बाहर निकालो। बस अब स्टॉप कर दो। ठीक है सर।